धन सतगुरु तेरा ही आसरा सन उन्नीस सौ इकानवे की बात है उस समय हम सारा परिवार गांव, बंगा जिला संगरूर में रहा करते थे उन दिनों लगभग पूरे पंजाब का ही माहौल बहुत ख़राब था विशेषकर हमारे जिले के लगभग पूरे इलाके में अशांति का वातावरण था ईर्षा नफ़रत आपसी बैर विरोध वै मार पीट कत्लो गारत जोरों पर थी इसीलिए परम पूजनीय परम पिता जी के हुक्म अनुसार गाँव शहरों में नाम चर्चा लगभग सभी जगह ही बंद थी बहुत लंबा समय गुजरने के बाद गाँव में फिर से नाम चर्चा शुरू की गई पर अभी भी लोगों को दिलों में से पहले वाला वो भय पूरी तरह से निकला नहीं था ख़ासकर हमारे गाँव के लोग तो उन कुछ लोगों के अंतक से बहुत भयभीत थे क्योंकि उन्होंने आस पास के गाँव में कई आदमी मार दिए थे इसी कारण से ऐसे समय में जल्दी से कोई नाम चर्चा रखवाने को तैयार नहीं था अंत मैंने सोचा कि चलो पहल में ही कर लेती हूँ और मैंने अपने घर में नामचर्चा रखवा ली उस नाम चर्चा में बहुत भारी संख्या में संगत इकट्ठी हुई सभी संगत को प्रसाद बांटा गया और निर्विघ्न नाम चर्चा की समाप्ति हो गई अंत में जब बंगीदास ने अगली नाम चर्चा रखवाने के लिए प्रेमियों से पूछा तो कोई भी प्रेमी अपने घर में नाम चर्चा रखवाने के लिए तैयार नहीं हुआ तो मेरे पति प्रेमी हरभजन सिंह ने सा संगत से विनय की कि अगली नाम चर्चा भी हमारे घर में ही रख दो इस तरह से दूसरी नाम चर्चा भी हमारे घर पर ही रख दी गई जब नाम चर्चा में एक दिन शेष रह गया तो मेरे पति प्रेमी हरभजन सिंह जी अपने आरती से कुछ पैसे लेने गए उसने बताया कि उसके घर में नाम चर्चा है और उसे कुछ पैसों की जरूरत है परंतु आरती ने उसे पैसे देने से साफ इनकार कर दिया और कहा कि आप तो आए दिन नाम चर्चा रखवा लेते हूँ मैं नाम चर्चा के लिए पैसे नहीं दूंगा मेरे पति जी वहाँ से खाली हाथ वापस घर लौट आए और उपरोक्त सारी बात पर घर आकर मुझे बता दी मैं मन ही मन में अपने दयालु दतार प्यारे सतगुरु जी के आगे अर्ज करने लगी कि हे पिता जी अब मैं क्या करूं मेरे पास तो इतने पैसे नहीं हैं कि मैं घर पर आई आप जी की प्यारी सास संगत को प्रसाद खिला सकूं चलो तू जाने तेरा काम जाने फिर मैं अपने काम में लग गई शाम को जब सूर्य अपनी रफ्तार से आस्त होने ही वाला था तो अचानक के एक साइकिल हमारे गेट पर आकर रुकी साइकिल पर सवार आदमी ने आतंकवादियों वाला बेश धारण किया हुआ था मैं उसे देखकर डर से थरथर -थर कापने लगी और अंदर की ओर भागी वह आदमी हमारे आंगन में आ गया इतने में मेरे पति भी वहाँ आ गए उन्होंने उस आदमी को चार पाई पर बैठाया वह बै भी उस अजनबी को देखकर डर गए मैंने उसे सतकार साहत मालक का नारा दंदन सतगुरु तेरा ही आसरा लगाया तो बदले में उस अजनबी ने भी नारा लगाया उसके मुख से मालक का नारा सुनकर मेरी जान में जान आई मैं उसके लिए दूध लेकर आई उस अजनबी ने दूध पिया और बोला आपके घर में नाम चर्चा है मेरे पास जे गुलदाना फालतू था अंत मैंने सोचा कि चलो आपके घर पर ही दे आता हूँ आपके काम आ जाएगा उसने यह कह कर एक टीन जो साइकिल पर रखा हुआ था उतार कर अप हमारे आंगन में रख दिया और आप वापस चला गया मैं और मेरे पति जी ने सोचा कि चलो आपने चुपके चुपके देखते हैं कि जे किधर को जाता है तो हमें यह बिल्कुल भी पता नहीं चला कि वह साइकिल सवार किस दिशा में गायब हो गया हम तो यह सोच रहे थे कि वह आतंकवादी है और हमसे पूछेगा कि बताओ आसपास के गाँवों में किसके पास ज़्यादा दौलत है लेकिन वह तो हमें गुलदाना देकर वापस चला गया शाम को हमारे घर में नाम चर्चा हुई पहले से भी ज़्यादा मालक की प्यारी संगत इकट्ठी हुई और सभी को बही प्रसाद दिया गया वह एक टीन प्रसाद सैकड़ों की संख्या में आई संगत को खुली मात्रा में बांटने के बाद भी बच गया नाम चर्चा में आई पातड़ा ब्लॉक की साथ संगत के प्रेमी भाइयों ने कहा भाई हरभजन सिंह यह गुलदाना बहुत ही स्वाद है यह तूने कहाँ से बनवाया है तो प्रेमी ने सारी बात बता दी तब वह प्रेमी कहने लगे अरे बुद्धू वो तो मालक परम पूजनीय हजूर पिता जी सभ्य तुम्हें प्रसाद देने आए थे इस तरह से आंतक का वातावरण हो और कोई आंतकवादी सभ्य तुम्हें चार पाँच सौ रुपये का गुलदाना ज्यों ही देख चला जाएगा अगर वो आंतकवादी होता तो वह तुम्हें कुछ देखकर नहीं जाता बल्कि तुम्हारा सब कुछ लूट कर ले जाता उनके कहने पर मुझे असल बात की समझ आई कि तभी तो यह एक तीन गुलदाने का प्रसाद सैकड़ों की संख्या में सा संगत को पूरा बाँटने के बाद भी खत्म नहीं हुआ नाम चर्चा के बाद भी हम लोग हफ्ता भर उस गुलदाने को खाते रहे परंतु वो गुलदाना ख़त्म नहीं हुआ हमें बहुत पछतावा हुआ कि हे मालक आप आए भी और हम ना समझ जीव तेरी मौज को समझ नहीं सके कि तू किस प्रकार से अपने जीवों की रक्षा करता है और पैर पैर कदम कदम पर उनकी रक्षा करता है और उनकी लाज रखता है ਦੰਦਨ ਸਤਗੁਰੂ ਤੇਰਾ ਹੀ ਆਸਰਾ